अच्छा, ढाबा कढ़ाई बनाने के लिए सबसे पहले जो है ना हमें चिकन चाहिए होता है उसमें। लो जी, आ गई जी कढ़ाई। डेली कराना ही तो फिर अच्छा जी, ठीक ठीक है। ਤੁਸੀਂ डे हे गाइस, अस्सलामु अलैकुम एंड वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। अच्छा जी, सीन कुछ ऐसा है कि अभी मैं जा रहा हूँ कुछ ग्रोसरी की चीज़ें लेने के लिए, और आज दोस्तों की फरमाइश है कि आज हमने ढाबा कढ़ाई बनानी है, तो डेरे पर आज हम ढाबा कढ़ाई बनाएंगे। उसके लिए भी काफ़ी चीज़ें लेकर आनी है, तो चलिए चलते हैं। सबसे पहले तारे को लेते हैं, उसके बाद फिर जो है ना मार्केट में जाते हैं, थोड़ी सी चीज़ें वगैरह लेकर आते हैं। अस्सलाम वालेकुम। किधर चले सब क्या हाल है? ठीक ठाक हो? तबीयत सहने तू ही सुनाओ। फौजा आ गई हैं? ओ आओ जी, वालेकुम सलाम। तारा जी सुनाओ की हाल है? तबीयत सेट ने यार? ऐसी ना गड्डी नजर नहीं लानी। चल बह ना जानी। जानी ने भी जाना है। जानी चलो चलिए फिर यार। खुला है यार वो। अच्छा सानू नहीं पता, ਅਸੀਂ नहीं ਗੱਡੀਆਂ ਚਲਾਉਂਦੇ। जानी तेनू नहीं पता? नहीं भाई ਓਏ ਜਾਣਾ ਕਿੱਥੇ ਹੈ ਸਾਜੀ यार भाई वो क्या आज क्या प्रोग्राम है? ਉਹ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਢਾਬਾ चलेगा। ढाबा कढ़ाई। हाँ, ढाबा कढ़ाई, और उस वास्ते तारा मुर्गी लेके आनी है। तारा मुर्गी ताजा मुर्गी है यार। ताजा मुर्गी यार ताजा मुर्गी लेके आनी है भाई साहब। इधर ही मारे यानी आपने खाया पहले ढाबा स्टाइल कढ़ाई जो है? यार मैं तो चेहरा करो ना उधर। हाँ। सादी मुर्गी खादी है तो सादी मुर्गी खाती बस। कैमरे की तरफ नजर करो ना। ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਵਾਈਟ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਉਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਉਹ ਖਾਦੀ ਅਸੀਂ ਸਾਈਡ ਬਸ नहीं वाइट कढ़ाई तो इन्हें खाती ਜਾਂ ਖਾਦੀ है। ਬਿਰਿਆਨੀ ओए होए आगे होए पाकिस्तान होए। आखेगा मैं सऊदीया गया रहा। तो चलिए फिर उस्ताद जी, फिर चलिए उस्ताद जी, इजाजत है। चले चलो फिर मूव कर रहे हैं। चिकन ले लेते हैं, और इसके अलावा फिर ग्रोसरी के लिए कुछ चीजें लेकर आनी है, तो चलते हैं जो है मार्केट चलते हैं। कुछ ग्रोसरी की चीजें जो है ना शॉपिंग कर लें, उसके अलावा फिर बिस्मिल्लाह तवक्कल तो अल्लाह। A few moments later. अच्छा जी, ये कीमा लगा हुआ है, और ये कीमा लिया है मैंने, ये तकरीबन आधा किलो से थोड़ा सा ज़्यादा है। अच्छा ये कीमा बाय कर लिया हमने, और अब हम जा रहे हैं चिकन लेना है। चिकन यहाँ पर सही नहीं मिला। जी ये है जी साबुत मिर्च, ਧੜਾ ਮਰਜ धड़ा मिर्च है, धड़ा मिर्च ठीक हो गया। ओके, और बिरयानी मसाला ठीक है ठीक है ठीक है। ढाबा कढ़ाई से की हो गया? वो ले लिया, साबुत मिर्च ले ली, साबुत मिर्च भी ले ली है। ठीक है। धड़ा मिर्च भी धड़ा मिर्च भी ले ली। काली मिर्च है तेरे को? काली मिर्च बहुत है। काली मिर्च वावा पी ते धनिया पाउडर, वो आरशा पे है। धनिया पाउडर है? हाँ, वो भी है। पीछे नहीं दरदरी करनी है आप कुटना हल्का जी हाथ नाल। जबरदस्त है। और बस होना ही है बस। एक बड़ी दही फाड़ लो, यही है, ये वाली दही सही है। हाँ ठीक है, ऐसा ही है। दही तो लाजमी है ना, उसमें दही के बगैर नहीं बनेगी आपकी ढाबा कढ़ाई। ठीक है, बहुत है, काफी है। इधर भी पूछ लेना तो ये बोतल भी तो पड़ी है, वो जो आप कर रहे हैं। अच्छा ये सारी दालें पड़ी हुई यहाँ पर ना, और ये गरम मसाले, और ये देखें ये क्या है, ये आप देखो कमेंट में जरूर मुझे बताइएगा कि ये क्या है। चलो बिल कराइए, ले आओ तो। ਲੀਟਰ ਵਾਲਾ ਜੈਤੂਨ 37 ਦਾ हाँ। ਇਹ 52 ਦਾ ਇੱਥੇ यहाँ 52 का लगा हुआ है। वहाँ से नहीं, वो थे में बड़ा मॉल है, वहाँ पे सस्ता है। अभी इसमें बिल करवाते हैं और चलते हैं डेरे पर। तारा जी ये धनिया डालो ना यार, धनिया ले लिया आपने? ਧਨੀਆ ਲੈ ਲਿਆ ਬਸ ਸ਼ਾਪਰ धनिया तो लाजमी है, फिर वो पता है खुशबू के लिए ਸ਼ਾਪਰ ਨਿਕਲ ਜਾਣ ਵਿੱਚੋਂ छापर निकल जाएगा यार। इतने ज्यादा आपने छाप निकाली। इधर जाना छिल के केला खा रहे हैं। जानी केला खाना, क्या बात है भाई, बहुत मीठा है। ਸ਼ਾਇਦ ਹੀ ਹੈ फ्री में उठा रही है जानी आपने केला, बहुत अच्छी बात है, पूछा भी नहीं है। सही वो हरी मिर्च है? हरी मिर्च बहुत भैया। हरी मिर्च पड़ी? चलो ठीक हो गया, चलो जी चलिए। अस्सलामुअलैकुम भैया, क्या हाल है, कैसे? हाँ जी तारीख कौन सी मुर्गी लेने? 1300 वाली? 1300 वाली मुर्गी ठीक है, दो ले लो, दो। बोटी का साइज बता दो कितना कितना रखना है। हाँ साइज नहीं नहीं तुसी दस दो, आप बता दो भाई।
भाई आप बताओ ना अपनी नहीं तू दस ना यार जो कढ़ाई में होती है चिकन कढ़ाई में होती है सेम वैसे ही बनाना है ना मुंह दा वो दस ना कोटी दा कितना रखना हाँ सेम अच्छा जी ये है जी 1300 ग्राम कटो जी तारा जी दो वो नॉर्मल हो बस पता है वो कढ़ाई वाला हाँ कढ़ाई बनानी है मेरा ख्याल 1300 ग्राम वाली यही है ना दो बहुत है मैंने दस मैं देख रहा कि मुर्गी दूसरे है दूसरे है तीसरे है चुप कहना भाग जा तो ਜਿਹੜਾ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਉਹ ਕੈਮਰੇ ਨੂੰ ਦਿਖਾ ਰਿਹਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਦੇਖਦਾ ਕੈਮਰਾ जानी ये सही कह रहे हैं एक मुर्गी का सवाल है बस ਕੋਟੀਆਂ ਤੈਨੂੰ ਲੈਣਾ ਦੇਾਂਗੇ अली भाई आप क्या कर रहे हैं इसमें से क्या निकाल रहे हैं बिल्लियाँ जरा जा रहा है बिल्लियाँ बिल्लियों के लिए ओए होए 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 यार कसम से बहुत स्वभाव का काम कर रहे हैं आप यकीन करो बहुत स्वभाव का काम है ये बिल्लियाँ यकीन करो इंतजार कर रही होती हैं रफीक भाई का और अली भाई का कि यार कब हमारे लिए ये लेकर आएंगे वो प्यार ना हो पाला बस का यार जबरदस्त माशाल्लाह अल्लाह आपको इसका अजर दे यार असल में बिल्लियों के अभी काम सफा कार्यक्रम बनाना अब बिल्लियों के पापा भी आए नहीं है चलो कोई बात नहीं पड़ेगा तो पैदल चल के आना पड़ता है वो नहीं आएगा पैसे दे रहे हो जी कार्ड तो नेड़े ही रखना कार्ड चलते हैं जॉन का कार्ड चलता है सही गाल है हाँ जी सफियान साहब चलिए अच्छा ढाबा कढ़ाई बनाने के लिए सबसे पहले जो है ना हमें चिकन चाहिए होता है उसमें और लहसुन अदरक का पेस्ट चाहिए होता है और ये प्याज चाहिए होता है हरी मिर्च चाहिए होती है टमाटर है और इसमें जो मसालों में जो है ना आपको साबुत मिर्च पीसी हुई जो है ना दरदरी मिर्च चाहिए होती है लाल उसके अलावा काली मिर्च है नमक है और ज़ीरा चाहिए होता है और धनिया पाउडर जो है ना चाहिए होता है और दही भी चाहिए होगी इसके लिए ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं इसको बनाते हैं और बाकी फिर मैं आपको दिखाता हूँ अच्छा ये प्याज जो है ना हमने कढ़ाई में डाल दिया इस टाइम और अभी प्याज को जो है ना अच्छे से जो है ना लाइट ब्राउन करेंगे और उसके बाद फिर इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट और साथ में टमाटर डालेंगे अच्छा यहाँ पर जो है ना चिकन फ्राई कर रहे हैं चिकन को जो है ना अच्छी तरह से लाइट ब्राउन करना है ताकि इसकी जो स्मेल एक तो ख़त्म हो जाए और जो है ना उसमें जो है अच्छा सा कलर आ जाए प्याज जो है ना ब्राउन हो गया और ये हाँ हम डाल रहे हैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट इसे अच्छे से मिक्स करेंगे इसको थोड़ी सी देर बाद पकाएंगे उसके बाद फिर टमाटर डालेंगे अच्छा अब ना लहसुन अदरक का पेस्ट और प्याज जो है ना काफ़ी अच्छे से जो है ना भून के अभी इसमें ना टमाटर ऐड करेंगे यहाँ पर ताकि टमाटर जो है ना इसमें अच्छे से गल जाए और इसको तेज़ आग पर रखेंगे ताकि टमाटर अच्छे से जो है ना इसको गल जाए और नरम हो जाए अच्छा जी अब टाइम आ गया इसमें ना मसाले ऐड करने का अभी इस टाइम पे जो है ना मसाले ऐड करेंगे सारे ये ज़ीरा जा रहा है और धनिया साबुत मिर्च और ये काली मिर्च और नमक सब कुछ इसे ऐड कर देंगे अच्छे से जो है चिकन ऐड कर रहे हैं इसमें जी बेटा हाँ जी क्या हुआ क्या है ये अच्छा वो अंकल खोल देंगे ठीक है अब जो है ना यहाँ पे इसमें दही डाल देंगे ताकि जो है ना दही अच्छी से खुश्क हो जाए किचन में जो है हाँ ये जो खाना जो है ना मीर भाई के डेरे पे तैयार हो रहा है स्पेशल रिक्वेस्ट ढाबा कढ़ाई तारा चिकन फाइनल गार्निश जो है ना वो हो रही है अभी इसमें अदरक डालने लगे इसके अदरक डाल के और धनिया डाल के जो है ना इसकी जो देखिएगा आप माशाल्लाह से कैसी लुक आती है हाँ ये चीज़ कहते हैं ना ओए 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 इसकी क्या खुशबू आ रही है इसकी धनिया की जो खुशबू है ना
और बहुत थोड़ा यार, वाह, हरी मिर्च पा दो। ये कढ़ाई खाएंगे तो आप कहेंगे हाय हाय हाय, वाह क्या मजा आ गया, वाह यार, वाकई मजा आ गया। पानी आ गया मुंह में। लो जी, फाइनल जो है ना ये हमारी रेडी है। आप कल के आने के लिए रख लें। लो जी, आ गई जी कढ़ाई, अपनी ढाबा कढ़ाई। होए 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 होए, साजी जाने का तो चला यार। बिस्मिल्लाह। हाँ जी जानी साहब, दसो जानी भाई, बताओ कैसे, उर्दू में बताना है, उर्दू में है, मुंह में सटना है ना। उर्दू में बताना है। अभी आपके सामने तारा भाई आज कच्चे तारा साहब जो है ना अभी, अच्छे वाले नहीं मंडी वाले, मंदिर वाले मंडी वाले, जी जी। चलो क्या शुरू करो साजी, बिस्मिल्लाह करो। माशाल्लाह जी, बिस्मिल्लाह। माशाल्लाह, क्या बात है जी। हाँ जी तारा जी, माशाल्लाह माशाल्लाह, मजा आया? मियां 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 ले भाई का ਜਿਹੜਾ ਧਨੀਆ ਨਾ धनिया की है, ठंडा कर देगा धनिया, कोई बात, वो धनिया मियां साहब है ना यार, ये ना ये ढाबा ढाबा कढ़ाई है भाई, ढाबा कढ़ाई, ठीक है ना, ऐसी होती है ढाबा कढ़ाई। माशाल्लाह डेली कराना ही तो ठीक है। अच्छा जी, ठीक ठीक है, आप डेली मुर्गी लेकर आया करें। नहीं शादी मुर्गियां